फर्स्ट ऑफ ऑल जान कॉन्ग्रेचुलेशन। थैंक यू। हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल फिटनेस एंड व्लॉग्स वर्ल्ड। तो आज हम कहाँ जा रहे हैं? आज हम जा रहे हैं कैफे का कार की ट्रीट पे। हमारे भाई ने न्यू गाड़ी ली है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये हमारे पीछे निसार, इब्रार और ये एक है हमारा। हम कैफे कबाइल में बैठे हुए हैं और ये सामने कौन सा है? एसपी रेस्टोरेंट। ये उसका है ना, वो सदीकी बॉस। मैं आपको दिखा रहा हूँ ये SBR। ये आपने टिकटॉक में देखा होगा, वो सदीकी बॉस। हम कहाँ आए हुए हैं? कैफे कबाइल। निसार, शोएब, का बेटा है जब तक ये वाला सही करता है। पागल है, दिमाग नहीं है। कौन है ये? बकवास आदमी, पता नहीं कहाँ से गले पड़ गया हमारे। मेरे साथ करते हो तब बकवास नहीं लगता, बकवास लगता है साले। अल्हम्दुलिल्लाह। बकवास कौन है? बकवास आदमी ये बकवास ये खिला दो। हंस तो सही। VIP आपका राइस करना चाहूँगा और एक इतला करना चाहूँगा। कौन सी? ये इंसान नहीं है। ये कौन है? बकवास। प्रूव करो ये इंसान है। आप जो बोलोगे पूछ ले आप, इब्रार से पूछ ले आप। गाइस आप ये इंसान नहीं है। प्रूव करो, जो बोलोगे तो दूंगा। आप बताओ। ये इंसान इस वजह से नहीं है, ये इसके साथ रह के ना ये इसके जैसा बन गया बेचारा। वो उसकी गलती नहीं है, सच में इसकी गलती नहीं है। रह के मैं तो इंसान ना हूँ। ये बेचारा उस तरह बन गया है। वो उसकी गलती नहीं है बिल्कुल। वो अच्छा खासा शरीफ आदमी था, ये पता नहीं कहाँ से आ गया। दोस्त था ना, तो मना दो, मने तो मने तो मना तो पर दोस्त है। अरे दोस्त दोस्त ने हम भी सो मना दो ना, जड़ो बिया इंसान है, जानवर है। पर दोस्त बिल्कुल दोस्त ना, मैं क्वालिटी ना दोस्त है, पर क्वालिटी तो पर ही का इंसान है। ना क्वालिटी तुम ही और ये देखो साथ सस्ते वाला, सस्ती क्वालिटी। अल्हम्दुलिल्लाह, कभी गरूर नहीं किया इस चीज के ऊपर। मेड इन चाइना। कभी गरूर नहीं किया तेरी तरह। मेड इन मारोड़ा। गाइस ये यूके यूनाइटेड करेंगी। यूनाइटेड इंसान बनो यार। तो पानी नहीं, ये ऊंट है। ये पानी से गुजारा करते हो, यहाँ पे तो पानी को छोड़ दो यार। वहाँ पर टैंकर का पानी, यहाँ पर एक बिना पी रहे हो। असल में ये ऊंट है ना, रेगिस्तान वाला। ये एक दफा बोतल पीता है, फिर पानी एक बार में 14 दिन का पानी एक बार में पीता है। इस पानी से तेरे बहुत अच्छा है, इसको पीते रहो। इसको पीते रहो। पानी पियो, आज खाना नहीं है। तुम सिर्फ पानी पियो। अच्छा पीते रहो, दबा के पियो। तो आ गया हमारा ऑर्डर। हाँ शेफ, आ गया फाइनली। काफी भी जगह बना रहे हाँ। काफी इंतजार के बाद ये माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह खाना है। और हमारे लड़के आप देख सकते हैं, ये देखें, इसकी आंखें देखें कैसी हो गई हैं भूख में। ये वो तो सामने नहीं। और कुछ भी नहीं है, ये गुर्बत है बस। ये गुर्बत है, क्या करते हैं, मजबूरी है, क्या कर सकते हैं। इमरान खान ने गुर्बत बढ़ा दी है। इब्रार की तरफ थोड़ा, इब्रार की तरफ। हाँ इब्रार, नहीं देखिए तो अच्छा, आपका मूड खराब हो जाएगा। हम क्या बोल सकते हैं यार, ये आया हुआ है ना इस वजह से। गाइस इसको ना देखें तो हमेशा अच्छा। ये हमारा ऑर्डर। हमारे यार दोस्त लगे हुए हैं खाने पे फुल। गाइस माशाल्लाह आज प्लेट चाट के जाएंगे। अच्छा हाँ, कबाब चीज से तो अच्छा है, बहुत अच्छा है। आज प्लेट चाट के जाना। कोशिश यही करेंगे। अभी तो बहुत पड़ा हुआ है ना। मेरे साथ पार्टनर है, मेरे साथ एक ये शोएब का रोज का काम है, आप बताओ नहीं। शोएब को पता है कि ये मैंने चाटनी है। हाँ नहीं, ये शेफ को ये शेफ को पता है, इसका रोज का काम है। गाइस मेरा हेल्पर है, करेगा ये। मतलब आज आप अपना हेल्पर भी लेके आए हो साथ। फ्रेश लाइम। तो गाइस हमने अपना खाना वाना खा लिया और बिल भी वगैरह भी पे कर दिया। तो अभी कहाँ जा रहे हैं? जाना घर जा रहे हो, घर जाएंगे। आज मुझे ये निकाल के फोटो भेजियो। और जब थैंक यू आज मुझे ये निकाल के फोटो भेजियो। तो सोचे तो ना। नहीं, ये सोच रहे अभी क्या बोल रहा है।
बच्चा है। सो गाइस आज के व्लॉग करते हैं यहीं पे एंड। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया होगा। आज व्लॉग बहुत ही छोटा बना है, लेकिन उम्मीद करते हैं कि आज का व्लॉग आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो अगर व्लॉग अच्छा लगे तो क्या करें जान? चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कमेंट करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में किसी और दिन किसी और जगह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, गुड बाय।